Good evening and a very warm welcome to everyone who has joined the Confident Group. Now, today I will tell you about the different sounds as well as the sounds that we hear, okay? And a few other things that you will know, which are new words, okay? Now, first of all, I will start with snoring, okay? Snoring क्या होता है? जब आप नींद में अपने एक आवाज निकालते हो, उसको स्नोरिंग कहते हैं. हिंदी में स्नोरिंग को कहते हैं स्नोरिंग को हिंदी में यू विल हैव टू टेल मी इन द कमेंट सेक्शन व्हाट इज द हिंदी वर्ड फॉर स्नोरिंग, ओके, बिकॉज आई डोंट नो इट. एंड नाउ हिकअप्स, जो हिचकियां हमें आती है उसको हम कहते हैं हिकअप्स. हिचकियां जो हमें आती हैं उसको हम कहते हैं हिकअप्स. ओके, नाउ जो हम सांस लेते हैं उसको हम कहते हैं ब्रीद. जो हम सांस लेते हैं उसको हम कहते हैं ब्रीद. ओके, ब्रीद. वी ब्रीद ऑल द टाइम. हम हमेशा सांस लेते हैं. ओके, नाउ व्हाट इज दिस कॉल्ड? दिस इज कॉल्ड clapping. This is called clapping. Okay, now next word, jumping. Koodna is called jumping. हम इंग्लिश में इसे कहते हैं jumping. कूदने को कहते हैं jumping. Now smile. जब आप स्माइल करते हो, आप अच्छी तरह आप अपने किसी को मिलते हो तो हंसते हो ऐसे देख के, उसको कहते हैं स्माइलिंग. स्माइलिंग एक अच्छी चीज है. हमें हमेशा स्माइल करके ग्रीट करना चाहिए लोगों को. व्हेनेवर वी ग्रीट पीपल वी शुड स्माइल. किसी को आप मिलते हो, यू स्माइल एंड से हेलो, उनको भी अच्छा लगता है दैट व्हाट अ प्लेजेंट वे she is greeting me. What a pleasant way she is greeting me. Okay, then बालों की कंघी करना, उसको कहते हैं combing. बालों की कंघी करना उसको कहते हैं combing. चलने को कहते हैं walking. जो आप कभी पार्क में जाके चलते हो, फ्रेंड्स के साथ इधर उधर घूमते हो, चलते हो, उसको कहते हैं वॉकिंग. ओके, देन पेन. जब आपको दर्द होता है तो आप कहते हो पेन. आई हैव अ पेन इन माई लेग, मतलब मेरे पाँव में दर्द हो रही है, तो दैट इज पेन. ओके, और अगर आपके खून निकल रहा हो उसको कहते हैं ब्लीडिंग. खून निकल रहा हो उसको कहते हैं ब्लीडिंग. और जब आप रोते हो, क्राइंग. और जो आपके आंसू निकलते हैं जब आप रो रहे होते हैं उसको कहते हैं टीयर्स. अच्छा, अब मैं आपको कमेंट सेक्शन में लिखने को 2-3 वर्ड्स बताऊंगी जो आप मुझको उसका हिंदी बताओगे. ओके, नाउ दिस इज कॉल्ड अ प्लैट. When we take our hair and we make a crisscross thing, it's called a plait. What is it called in Hindi? Okay, and then when we take our hair up like this and put a rubber band or a ribbon, we call it a ponytail. वो पीछे ऐसे ऊपर से ऐसे आ रहा होता है, इसलिए उसको पोनी टेल कहते हैं. इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? सो नाउ ट्राई टू यूज दीज वर्ड्स एंड मेक सेंटेंसेस. लाइक आई हेल्प यू. स्नोरिंग you can say for making a noise while sleeping. You are going to write the Hindi word for snoring. Then hiccups, हिचकियां जो आती हैं. Breathe, सांस लेना. Clapping, to clap like this is called clapping. हाथ को ऐसे करना. Then jumping, कूदना. Smiling, then combing, कंघी करना अपने बालों का. Walking, चलना.
पेन दर्द, ब्लीडिंग खून निकलना, क्राइम रोना, टीयर्स इज जो आंसू तुम्हारे निकलते हैं उसको टीयर्स कहते हैं. नाउ दीज आर टू थिंग्स दैट यू डू विद योर हेयर. I don't know what you call in Hindi, plait and ponytail. And plait spelling is Plaite, but it's pronounced as plait. Plait. Okay? Now, enjoy yourself. Just go through these words. Try to make your own sentences and have a good day. Bye-bye and good luck.